ये देखिए पूरा मट्टी कह रहा हूँ, सॉरी, मेटल पार्टिकल्स है और इसमें अभी भी पूरा पार्टिकल्स भरा हुआ है। साउंड, वाह वाह वाह, क्या साउंड आ रहा है। इसके ऊपर 2 वार्सर आता है बड़ा बड़ा, एक अभी इसमें डाल दिया हूँ और इसमें एक डालना है। जय हिंद दोस्तों, अभी फिर से एक हुंडई की ऑरा आ चुकी है। गाड़ी चली है 2 लाख किलोमीटर के करीब और इस गाड़ी में जो है गियर बॉक्स के साइड से कुछ हमिंग साउंड आ रहा है। पूरा बिल, पूरा टायर, हर एक चीज़ चेक करने के बाद इसका जो सामने निकल के आया है प्रॉब्लम, वो है गियर बॉक्स के अंदर से कुछ साउंड आ रहा है। मैं आपको चलिए कुछ सुनाने की कोशिश करता हूँ कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है। तो फिलहाल मैं गाड़ी के नीचे आ चुका हूँ, बिल यहाँ से लड़का घुमाएगा और यहाँ पे साउंड आप लोग सुनिएगा। दूसरा डीजल कितना, 2 लीटर डीजल में क्या लीटर? 90 पर 8 है, 100 रुपये लीटर का। घुमा चटू ना, और उतना ही 7330 बढ़िया घुमा तो गया। बस तो भाई साहब गियर बॉक्स जो है बाहर की तरफ निकल गया है। निकलते ही आपको वीडियो में दिखाया, बाकी ट्रैवल का कंडीशन दिखाऊंगा, उससे पहले गियर बॉक्स बाहर निकालते हैं। जय में कुछ गिरल है राजन, और बैरिंग कुछ भीतर हुआ कि शिफ्टर के गिरा है, अभी निकला है, कुछ गिरा है, गिरना है। यहाँ के गिरा है। चलो काम लेगा, दो काम डाल कोई भी पता ना क्या 2 दिन फोन करा मुझे ना, हमारा दूसरा कॉल 2 दिन से हमने किया क्या करता ना क्या। मैग्नेट है छोटू, मैग्नेट है, मैग्नेट इसमें क्या है? मैग्नेट में पूरा मेटल है, कभी कभी बतिया है तो हो गया 4-5 दिन। तो अभी जो है पूरा आइटम यहाँ पे खोल कर रखा हूँ, इसमें मुझे प्रॉब्लम ढूंढना है अभी, लेकिन अभी फ़िलहाल जो प्रॉब्लम मिला है वो यहाँ पे जो मेन काउंटर शाफ्ट बेयरिंग होता है उसमें मिला है।
पूरा देख, पहले तो ऑयल सील इसके ऊपर का टूटा है, सील्ड जो होता है, उसके बाद बैरिंग पूरा फूट फूट के बॉल्स निकला है। और बाकी यहाँ पे जो है इसका देख सकते हैं सील्ड का कवर है। देखिए ये देखिए पूरा मट्टी कह रहा हूँ, सॉरी मेटल पार्टिकल्स है, और इसमें अभी भी पूरा पार्टिकल्स भरा हुआ है। साउंड वाह वाह वाह, क्या साउंड आ रहा है, गजब साउंड है भाई। अब पूरा को यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि और किस चीज़ में प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो चलिए गियर बॉक्स को असेंबल करते हैं। हुंडई का औरा है, इसका प्रॉब्लम मैं आपको दिखाया था पहले। तो गियर बॉक्स जो हाउजिंग है वो बिल्कुल फ्रेश साफ़ कर दिया गया है। इसमें जैसे जैसे मैं जो भी चीज़ डालूँगा आप लोग यहाँ पे जहाँ पे गियर शिफ्टर रड है या वायरिंग है, सब के ऊपर वाले हिस्सों पर ऑयल का लुब्रिकेशन करना पड़ेगा। गियर बॉक्स तो ऑयल तो इसमें डालना ही है, लेकिन अभी जो है फिटिंग बिल्कुल स्मूथ चाहिए, तो ऑयल का लुब्रिकेशन करते चलना है। जो ब्रैकेट में घुसाने वाला है कि रॉड है, मैकेनिज्म के नहीं होता। बैरिंग चेंज करने के बाद बैरिंग का कलर देखो भाई, दूर से ही यहाँ पे चमक रहा है पूरा। अब जो मेन दोनों गियर है, ठीक है, जो क्लच प्लेट में लगता है और जो रिवर्स तक का सफ़र रहता है हाई नंबर गियर तक का, दोनों को एक साथ रख के गियर शिफ्टर रड लगाएंगे। तो फाइनली यहाँ पे गियर बॉक्स असेंबल का वीडियो मैं दिखा रहा हूँ। शायद ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब में ना मिले। अब यहाँ पे देख सकते हैं तीनों के एक साथ इसमें डाला गया है। अब इस साइड में दिखाता हूँ फिफ्थ गियर का और रिवर्स का। ये वाला रिवर्स गियर का साफ्ट है। फोटो भेजाओ देखिए बोल्ट का, ऐसा दबा के रखना चाहिए। देखा है ना, न्यूट्रल हुआ, रिवर्स में यहाँ ऊपर गिरता है, न्यूट्रल पोजीशन है, गिर गिरा, न्यूट्रल हुआ, गिर गिरा, लेके भेजाओ, गैस नहीं मिला, करो बाकी गियर शिफ्टर रड को देखते हैं। इतना करने के बाद इसका जो हाउसिंग है उसमें आपको एक ब्लैक कलर का सील्ड मिलेगा, जो कि आपको खुद देखेंगे तो खुद समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे कैसे फिटिंग होगा। अब ये हाउसिंग डालना है तो उससे पहले आपको ये भी ध्यान देना पड़ेगा कि इसके ऊपर दो वार्सर आता है बड़ा बड़ा, ये कभी इसमें डाल दिया हूँ और इसमें एक डालना है। कुछ भी टॉप नहीं लिखा है। अब कोई भी इसमें ग्रीस यूज कर सकते हैं, ये ध्यान रखें कि ज़्यादा नहीं रखना है और ब्लैक कलर का ग्रीस यूज नहीं करना है।
तो दोनों लग गया। मैं चाहता तो ये इसके अंदर भी रख सकता था, लेकिन क्यों, वहाँ पे अगर उठाने में गिर गया तो रिस्क है। इसके ऊपर है तो आराम से लग जाएगा। छोटो, इसके ऊपर सब पे आपको ऑयल रखना है कि अच्छे से अपने जगह पे फिट हो जाए। अब बारी है आना बॉन्ड लुब्रिकेंस करने का। तो जिस एरिया पे आना बॉन्ड लगाना है सिर्फ वहीं पे लगाना है। ध्यान में रखें कि राइट रंग और दूसरी जगह ना लगे। आना बॉन्ड स्टैंडर्ड कलर का होना चाहिए, या नहीं कि लाल पीला हरा होना चाहिए। अच्छा क्वालिटी का डालो। तो चलो भाई, अब फिर से इसके ऊपर जो हॉजिंग था उसको डाल देते हैं। कुछ नहीं है। एक और वाशर, उठान फेंट करे है ना, गिरा है छोटा। 3 के 3 बेरिंग के ऊपर वाशर है। बस देखो भाई कितना इजीली चला गया। गियर बॉक्स बिल्कुल असेंबल है। चलिए एक बार गियर चेक कर लेते हैं। रिवर्स, फिफ्थ, रिवर्स। अभी थोड़ा गियर डालने में कठिनाई हो रहा है क्योंकि इसके अंदर फुल ड्राई है, गियर बॉक्स ऑयल नहीं है। तो चलिए इसको छोड़ते हैं 2-3-4 घंटे के लिए ड्राई होने देते हैं।